कैसे बोलती है? ना ना। और लायन कैसे बोलता है? और काऊ कैसे बोलती है? और डकी कैसे बोलती है? और फ्रॉक कैसे? और आपकी छोटी सी कैट कैसे बोलती है? कैट। और काऊ और लायन कैसे बोलते हैं लायन? मुंह। तो काऊ कैसे बोलती है? और लायन? और कैट? कैट कैट। और डक? डक कैसे? क्वैक क्वैक कैसे? Very good, Lakshmi. गुड जॉब। क्लैपिंग कर दीजिए अपने लिए। Clapping. वेरी Very गुड जॉब। nice. और पारी?